दोस्तों स्वरा की आवाज आ गई है वापस और धोनी हो गई है बहुत ही ज्यादा हैरान। जी हाँ दोस्तों, कलर्स टीवी का मोस्ट पॉपुलर सीरियल सुहागन के आने वाले अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि स्वरा की वो आवाज आ गई है वापस। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एक बार फिर से धोनी ने कोशिश की है ताकि वो आ सके स्वरा और वेदांत दोनों के बीच। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि धोनी पहुंच जाती है यहाँ पर वेदांत के कमरे में और उसके साथ फिजिकल होने की कोशिश करती हुई नजर आती है धोनी, और अपना दरवाजा अंदर से लॉक कर लेती है यहाँ पर धोनी। तो दोस्तों यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि स्वरा रूम के बाहर होती है और अपनी पूरी कोशिश कर रही होती है कि वो गेट जो है वो खुल जाए, लेकिन वो गेट बिल्कुल भी नहीं खुला होता है। लेकिन यहाँ पर अचानक से निकल आती है स्वरा के मुंह से आवाज़, जिसके बाद वो दरवाज़ा खोल देती है और यहाँ पर लताड़ लगाती हुई नजर आती है स्वरा धोनी की। तो दोस्तों जैसे ही धोनी देखती है कि स्वरा बोलने लगी है तो धोनी बहुत ज़्यादा हैरान होती हुई नजर आती है यहाँ पर। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर अब स्वरा बोलने लगी है तो अब उसको किसी की भी ज़रूरत नहीं है बोलने के लिए। तो दोस्तों ये देखना बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प रहेगा, जबकि धोनी को पता चल चुका है कि स्वरा की आवाज़ वापस आ गई है। तो अब यहाँ पर धोनी कौन सी नई चाल चलने वाली है स्वरा और वेदांत के खिलाफ, और क्या वो अपने मकसद में कामयाब हो पाएगी और हासिल कर पाएगी कभी वेदांत को। वेल दोस्तों आपको क्या कुछ लगता है, आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, और अगर नहीं किए हैं चैनल को सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक तथा शेयर कर दें, और हाँ बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे कि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।